नमस्कार सत श्रीकाल आदाब आप सभी लोग जो श्री गुरु ग्रंथ साहिब को जुबानी याद करने की कोशिश कर रहे हैं और मेरे जरिए परमात्मा की कृपा से आपको गुरु ग्रंथ साहिब और गुरबाणी को जुबानी याद करवाने की कोशिश की जा रही है अंग नंबर सफा नंबर या फिर पेज नंबर एक से लेके 1430 तक उसको मैं मुकम्मल तरीके से अपनी ज़िम्मेदारी अपना फ़र्ज और अपनी ड्यूटी समझ के पूरा करना की कोशिश कर रहा हूँ और मैं उम्मीद करता हूँ आप दिल से गुरु ग्रंथ साहब को गुरबाणी को ज़ुबानी याद करेंगे जो भी मैं आपको सुनाऊँ गुरबाणी उसको आप कोशिश करें वीडियो उसको ज़्यादा से ज़्यादा देखें शेयर करें और उसको ख़ुद याद करने की कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा सुनने के बावजूद चलिए आज शुरू करते हैं गुरु ग्रंथ साहिब पेज नंबर सफा नंबर पन्ना नंबर या पृष्ठ नंबर 24 से 23 24 से लेकर 27 अंग तक यानी कि 27 सेवन यहाँ तक हम पाठ आगे का शुरू कर रहे हैं और इसको यहीं पर समाप्त करेंगे उसके बाद हमारा जो अगला वीडियो होगा वो उससे आगे का होगा मैं उम्मीद करता हूँ आप पेज सफा पन्ना और अंग नंबर 24 से लेकर 27 तक जुबानी याद करने की कोशिश करेंगे और मैं दुआ करता हूँ कि वो असीम परमात्मा वाह गुरु अकाल पुरख खुदा या ईश्वर आप सब पे रहमत करे आपको जीवन जांच में मददगार हो आइए शुरू करते हैं गुरबाणी पाठ और जितना मेरे से है मेरे जीवन में जब तक प्राण है मैं कभी आपको या किसी को मिस गाइड नहीं करूंगा और ना होने दूंगा उन्हीं लोगों को मैं मिस गाइड नहीं होने दूंगा जो मुझे समझने की कोशिश करेंगे चाहे वो किसी भी धर्म के हों किसी भी मान्यता के हों हम इंसानियत और सच्चाई के लिए चले हैं हमें किसी भी प्रकार का पाखंड और भेदभाव से कोई लेना देना नहीं और इसमें किसी भी प्रकार का हम समझौता नहीं करेंगे आइए शुरू करते हैं सतनाम श्री गुरु साहेब से और पाठ शुरू करने से पहले आप सबको मैं सिख रहत के हिसाब से एक खालसा पंथ की ओर से आपको फ़तेह बुलाना चाहूँगा और उम्मीद करता हूँ आप सब लोग फतेह प्रवान करेंगे क्योंकि मैं खालसा पंथ से हूँ और सिख संप्रदाय में हूँ तो इसलिए मेरा फ़र्ज होता है पहले हमें गुरु की परवान फतेह बुलानी चाहिए उसके बाद हमें अपना काम शुरू करना चाहिए मैं आपको उसके बाद पाठ जुबानी सुनाऊंगा वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह आइए शुरू करते हैं पाठ को और आप कोशिश करना जुबानी याद करनी सतनाम श्री गुरु साहिब जियो श्री राग महल्ला पहला करती जा, अमल कर धरती बीज शब्दो कर सच की आब नित देह पानी। ਹੋ ਏ ਕਿਰਸਾਹਣ ਈਮਾਨ ਜਮਾਈ ਲੈ ਪਿਸਤ ਦੋ ਜਕ ਮੂੜੇ ਉਪ ਜਾਣੀ ਮਤ ਜਾਣ ਸਹਿ ਗਲ ਪਾਇਆ ਮਾਲਕੈ ਮਾਣੈ ਰੂਪ ਕੀ ਸੋਬਾ ਇਤ ਵਿਧੀ ਜਨਮ ਗਵਾਇਆ ਰਾਓ ऐब तन चिकड़ो एहन मिंड को कमल की सार नहीं मूल पाई ही पौर उस्ताद नित पाखिया बोले क्यों बुझे जा बुझाई <laughs> आ खण सुनना पौन की बाणी अहमन रत्ता माया खसम की नदर दिल है दिल है पसंदे जिनी कर एक तिहाया ती कर रखे पंज कर साथी ना शैतान मत कट जाई नानक आख कित कु राग महल्ला पहला कर चौथा सोई मौला जिन जग मौलिया हरिया किया संसारो ਆਬ ਖਾਕ ਜਿਨ ਮੈਂ ਬੰਦ ਰਹਾਈ ਤੰ ਸਰ ਜਨਹਾਰੋ ਮਰਣਾ ਆ ਮੁੱਲਾ ਮਰਣਾ ਪੀ ਕਰਤਾ ਰਹੁ ਡਰਣਾ ਰਹਾਓ तू मुल तू काजी जान है नाम खुदाई जे बहुतेरा पढ़िया हो है। को रहे पढ़िया है पाई सोई काजी जिन्हने आप तजिया इक नाम किया जा है भी होशी जाए न जासी सच्चा सिर जन हारो ਕਾਂਜੋ ਵਕਤ ਨਿਵਾਸ ਗੁਜ਼ਾਰੇ ਪੜ੍ਹ ਕਤਿਬ ਕੁਰਾਨਾ ਨਾਨਕ ਆਖੇ ਗੁਰਸਿ ਦੇਈ ਰਿਹਾਓ ਪੀਣਾ ਖਾਣਾ ਸ੍ਰੀ ਰਾਗ ਮਹੱਲਾ ਪਹਿਲਾ ਘਰ ਚੌਥਾ ਇੱਕ ਸਵਾਨ ਦੋ ਸਵਾਨੀ ਨਾਲ ਭਲਕੇ ਭੋਕੈ ਸਦਾ ਬਿਆਲ ਕੂੜ ਛੁਰਾ ਮੁੱਠਾ ਮੁਰਦਾਰ ਤਹਾਣਕ ਰੂਪ ਰਹਾ ਕਰਤਾ ਮੈਂ ਪਤ ਕੀ ਪੰਦਨਾ ਕਰਨੀ ਕਾਰ ਹਾਉ ਬਿਗੜੇ ਰੂਪ ਰਹਾ ਬਿਕਰਾ ਲ ਤੇਰਾ ਏਕ ਨਾਮ ਤਾਰੇ ਸੰਸਾਰ ਮੈਂ ਇਹ ਆਸਤੇ ਹੋ ਆਧਾਰ ਰਹਾ ਮੋਕ ਨਿੰਦਾ ਆਖਾ ਦਿਨ ਰਾ ਆਤ ਪਰ ਘਰੇ ਜੋਹੀ ਨਿਚ ਸਨਾਤ ਕਾਮ ਕਰੋਦ ਤਨ ਵਸੈ ਚੰਡਾਲ ਕਹਣ ਕਰੂਪ ਰਹਾ ਕਰਤਾ ਆਹੀ ਸੁਰਤ ਮਨੋ ਕੀ ਵੇ ਸੌ ਠਗ ਵਾਲਾ ਠੱਗੀ ਦੇਸ ਖਰਾ ਸਿਆਣਾ ਬਹੁਤ ਭਾਰ रूप रहा करता मैं कीता ना जाता हराम खोर हाँ क्या मुंह बेसा दुष्ट चोर नानक नीच कह बिचार धाणक रूप रहा करता सिर राग मोहल्ला पहला घर चौथा का सुरत जेते हैं जी सुरत बिहूना कोई न जेही सुरत तेहा तिन रा लेखा को आव जाओ का जी करे चतुराई ले वै देवै ढिल न पाई रहा ਤੇਰੇ ਜੀ ਜੀ ਆਕਾ ਤੋ ਕਿਤੇ ਕੌ ਸਾਹਿਬ ਆਵੇ ਰੋਏ ਜੇ ਤੂੰ ਸਾਹਿਬ ਆਵੇ ਰੋਏ ਤੂੰ ਉਹ ਨਾ ਕਾ ਤੇਰੇ ਓਏ ਅਸੀਂ ਬੋਲ ਵਿਗਾੜ ਹੈ असी बोल बिगाड़ बिगाड़ है बोल तू नदरी अंदर तो लह तोल जह करी तह पूरी मत करनी बाज घट घट प्रणवत नानक ज्ञानी कैसा हो आप पछाण है सोए गुर प्रसाद करे विचार सो ज्ञानी दर परवान सिर राग महल्ला पहला कर चौथा तू दरियाओं दाना बिना मैं मछली कैसे अंत लहा जै जै देखा तह तू है तुझ ते निकसी फूट मरा ना जाना में ना जाना जाली जा दुख लाग ता तुझे संभाली रहा तू भरपूर जानिया मैं दूर जो कुछ करी सो तेरे हदूर ਤੂੰ ਦੇਖੇ ਹਾਂ ਮੁਕਰਪਾ ਤੇਰੇ ਕੰਮ ਨਾ ਤੇਰੇ ਨਾਏ ਜੇ ਤਾ ਦੇ ਤਾ ਹਾਂ ਖਾਉ ਬਿਆਦਰ ਨਹੀਂ ਕੈਦਰ ਜਾ ਹਾਂ ਨਾਨਕ ਇੱਕ ਕਹੈ ਅਰਦਾਸ ਜਿਉ ਪਿੰਡ ਸਭ ਤੇਰ ਤਰਾਪਾਸ ਨਾਨਕ ਇੱਕ ਕਹੈ ਅਰਦਾਸ ਜਿਉ ਪਿੰਡ ਸਭ ਤੇਰੇ ਪਾਸ ਆਪੇ ਨੇੜੇ ਦੂਰ ਆਪੇ ਹੀ ਆਪੇ ਮੰਜ ਸਿਆਨੇ आपे वेख सुने आपे ही कुदरत करे जहानो जो तिज भाव नानका हुक्म से परवानो सिर राग महल्ला पहला कर चौथा कीता कहाँ करे मनमान दे हारे कै दान भाव न दी सो की कह कह क्या होए आपे सच भाव तिस सच अंधा कच्चा कच न कच कच्च रहा <clears throat> जाके रुक बिरक आराम जे ही धह ते हा ਤਿੰਨ ਨਾਉ ਫਲ ਭਾਉ ਫਲ ਲਿਖਿਆ ਪਾਇ ਆਪੇ ਬੀਜ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਏ ਕੱਚੀ ਕੰਦ ਕੱਚਾ ਵਿਚਰਾਜ ਮਤ ਅਲੂਣੀ ਤੇ ਕਸਾਦ ਨਾਨਕ ਆਣੇ ਆਵੇ ਰਾਸ ਬਿਣ ਨਾ ਵੈ ਨਹੀਂ ਸਬਾਸ ਸਿਰ ਰਾਗ ਮਹੱਲਾ ਪਹਿਲਾ ਘਰ ਪੰਜਵਾ अचल न न नाऊ कटारा कर सक जो साहिब इस लोभी का ज्यो तल फल बिन तिल दीवा क्यों जल रहा ਕੋਥੀ ਪੁਰਾਣ ਕਮਾਈਏ ਭਉ ਵਟੇ ਤਨ ਪਈਏ ਸਚ ਬੋਝਣ ਆਣ ਜਲਾਈਏ ਇਹ ਤੇਲ ਦੀਵਾ ਜੁਲੇ ਕਰਚਾ ਨਣ ਸਾਹਿਬ ਤਾ ਮਿਲੇ ਰਹਾਓ ਹੇਤ ਤਨ ਲਾਗੇ ਬਾਣੀਆਂ ਸੁਖ ਹੋਵੇ ਸੇਵ ਕਮਾਣੀਆਂ ਸਭ ਦੁਨੀਆਂ ਆਵਣ ਜਾਣੀਆਂ ਵਿੱਚ ਦੁਨੀਆਂ ਸੇਵ ਕਮਾਈਏ ਤਾਂ ਦਰਗ ਬੈਸਣ ਪਾਈਏ ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਬਲੁਡਾਈਏ ਸਿਰਿ ਰਾਗ ਮਹੱਲਾ ਤੀਜ ਹਰ ਪਹਿਲਾ ंकार सतगुरु प्रसाद हाउ सतगुरु सेवी अपना एक मन एक चिद पाए मन कामना तीरथ है जिसनो दे बुझाए मन वर पावना जो इच्छा सो फल पाए ना ध्या है नाऊ मंगिया नामे सहज समाय मन मेरे हर रस चाक तिक जाय जिमी मुख चाखिया सहज रहे समाये रहो சேவையாமத்தசரவாச்சூக்கா மன அபிமான் ஹிரதய கமல பிரமல ஹரவா பயா தர்மான் ਸਤਗੁਰ ਤੇ ਵਨਿਆ ਪਣਾ ਤੇ ਵਿਰਲੇ ਸੰਸਾਰ ਹਉ ਮੈਂ ਮਮਤਾ ਮਰ ਕੇ ਹਰ ਰਾਖਿਆ ਔਰ ਤਹਾ ਹਉ ਤਨ ਕੈ ਬਲ ਹਾਰਣੇ ਜਿਨ ਨਾਮੇ ਲੱਗਾ ਪਿਆਰ ਸੇ ਹੀ ਸੁਖੀਏ ਚਾਹੂਗੀ ਜਿਨਾ ਨਾਮ ਅਕੁਟਿਆ ਪਾਰ ਗੁਰ ਮਿਲਿਆ ਨਾਮ ਪਾਈਐ ਚੂਕੈ ਮੋਹ ਪਿਆਸ ਹਰ ਸੇਤੀ ਮਨ ਰਵ ਰਹਾ ਘਰ ਹੀ ਮਾਹੂਦਸ ਜਿਨਾ ਹਰ ਕਾ ਸਾਧ ਆਇਆ ਹਉ ਤਿਨ ਬਲੇ ਹਾਰੇ ਜਾਸ ਨਾਨਕ ਨਦਰਿ ਪਾਇ ਸਚਨਾਮ ਗੁਰਤਾਸ ਸਿਰਿ ਰਾਗ ਮਹਲਾ ਤੀਜਾ ਬਉ ਭੇਕ ਕਰ ਪਰਮਾਈਏ ਮਨ ਹਿਰਦੈ ਕਪਟ ਕਮਾਈ ਹਰ ਕਾ ਮਹਿਲ ਨਾ ਪਾਵਈ ਮਰ ਵਿਸਟਾ ਮਾਹ ਸਮਾਇ ਮਨ ਰੇ ग्रह की माह उदास सच संयम करणी सुखरे गुरमुख हो ए प्रगास गुर के सबद मन जीतया गत मुक्त करे मैं पाय हर का नाम है। सत संगत मेल मिलाए ਜੇ ਲਕ ਇਸ ਤਰਿਆਂ ਭੋਗ ਕਰੈ ਨਵਖੰਡੇ ਰਾਜ ਕਮਾਈ ਬਿਨ ਸਤਗੁਰ ਸੁਖ ਨਾ ਪਾਵੈ ਫਿਰ ਫਿਰ ਜੋ ਨਹੀਂ ਪਾਇ ਹਰ ਹਾਰ ਕੰਟ ਜਿਨੀ ਪਹਿਰਿਆ ਗੁਰ ਚਰਣੀ ਜਿਤਲਾ ਹੈ ਤਨਾ ਪਿਚੈ ਰਦ ਸਿਧ ਫਿਰ ਉਹ ਨਾ ਤਿਲ ਨ ਤਮਾਈ ਜੋ ਪ੍ਰਭ ਭavੈ ਸੋ ਥੀਐ ਅਵਰ ਨਾ ਕਰਨੁ ਜਾਇ ਜਨ ਨਾਨਕ ਜੀਵੈ ਨਾਮ ਲੇ ਹਰਿ ਦੇਵੋਂ ਸਹਿਜ ਸੁਬਾਈ ਜਨ ਨਾਨਕ ਜੀਵੈ ਨਾਮ ਲੇ ਹਰਿ ਦੇਵੋਂ ਸਹਿਜ ਸੁਬਾਈ वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह मैं उम्मीद करता हूँ आपसे कि आप जो पाठ मैंने अभी आपको सुनाया इसको ज़ुबानी याद करने की कोशिश करेंगे जिस तरीके से मैं आपको ज़ुबानी पाठ सुना रहा हूँ ठीक उसी प्रकार भी आप जुबानी पाठ याद कर पाएंगे गुरु ग्रंथ साहिब और गुरबाणी को मिलावट जो सिख विरोधी लोग हैं वो मिलावट करने की कोशिश करें उनसे बचाने की कोशिश करेंगे आपका जीवन लगाएंगे इस पर क्योंकि आप फालतू लड़ाई झगड़ों में पड़ोगे फालतू बहसबाजी में पड़ोगे उससे अच्छा है कि आप गुरबाणी को कंठ करो गुरबाणी को जानो गुरबाणी को जियो और गुरबाणी में मिल जाओ तो ही जीवन का सार्थक होना निश्चित है वरना आपसी बहस विरोध से कुछ हासिल नहीं होगा मिट्टी का घड़ा मिट्टी ही में मिल जाएगा वो ही कहानी ना रह जाए इसलिए जीवन को अमृतमय बनाए और गुरबाणी कंठ करें सिख विरोधी ताकतों को गुरबाणी और गुरु ग्रंथ में में करने से रोकने में। मुझे मदद करें मुझे आप सबके सहयोग की जरूरत है वीडियो को शेयर करें चैनल सब्सक्राइब करें ज्यादा से ज्यादा लोगों तक फैलाएं जिससे अधिक से अधिक लोग गुरु ग्रंथ साहिब और गुरबाणी जुबानी याद कर सकें जिससे हम सिख विरोधी ताकतों के जो मंसूबे हैं जो उनके मनसा है उसको हम ध्वस्त कर सकें उनकी जो प्लानिंग से उनको हम फेल कर सकें हम मानवता के लिए चले हैं और मानवता और मोहब्बत के लिए मेरा जीवन कुर्बान है वाहगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह